नमस्कार दोस्तों, चैनल दी एंशिएंट जड़ी बूटी में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप लोग? आज का हमारा टॉपिक है सुहागा। ये जो स्क्रीन में आप सुहागा देख रहे हैं, ये हमारी दुकान का सुहागा है। जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि हमारी जड़ी बूटी दुकान 160 साल पुरानी विश्वसनीय दुकान है और यह छत्तीसगढ़ के राजनांदगांव जिले में है। हमारी दुकान में हजारों जड़ी बूटियां और आप कह सकते हैं वनस्पति उपलब्ध है। हमारे पास 1000 से अधिक जड़ी बूटियां उपलब्ध है। आप कोई भी जड़ी बूटी हमारे पास से ऑर्डर कर सकते हैं। स्क्रीन में ऊपर हमारा कॉलिंग नंबर और व्हाट्सएप नंबर दिया है। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ सुहागा के बारे में, ये किन किन रोगों को दूर करता है और इसके क्या क्या लाभ है। सुहागा को अंग्रेजी में बोरेक्स और आयुर्वेद में टंकाना के नाम से जाना जाता है। यह क्रिस्टलीय रूप में आता है और इसमें कई औषधीय गुण होते हैं जो किसी के स्वास्थ्य के सुधार में सहायता कर सकते हैं। इसे सोडियम टेट्राबोरेट डिकाहाइड्रेट के रूप में भी जाना जाता है और यह बोरिक एसिड और सोडियम से बना होता है। यह भारत, नेपाल और तिब्बत में सूखे हुए झीलों के तट पर पानी के वाष्पीकरण द्वारा बनाए गए कठोर क्रिस्टलीय द्रव्यमान के रूप में प्राकृतिक जमा के रूप में पाया जाता है। इसे टंकण भस्म बनाने के लिए शुद्ध किया जाता है। सुहागा के चिकित्सीय उपयोग। शुद्ध सुहाग भस्म शहद के साथ आयुर्वेद के अनुसार अपनी उष्णा और कफ संतुलन विशेषताओं के कारण बलगम को ढीला करके खांसी और सर्दी के लक्षणों से राहत देता है। सुहाग की गर्म शक्ति पाचन अग्नि में सुधार करके सूजन को कम करने में भी मदद करती है। अपने रोगाणुरोधी गुणों के कारण शुद्ध सुहाग भस्म मूत्र पथ के संक्रमण के प्रबंधन में भी सहायता करती है। नारियल के तेल, नींबू के रस या शहद के साथ मिलाने पर सुहागा रूसी त्वचा के संक्रमण और मस्सों को प्रबंधित करने में मदद करता है। सुहागा आपके लिए बहुत फायदेमंद होता है। ये आपकी कई परेशानियों को दूर भगाता है। इसके गुणकारी असर से आपको कई तरह के रोगों से आराम मिल जाता है। आज आपको सुहागा के बारे में बताएंगे ये कि कैसे और कौन से रोगों में ये आपके लिए फायदेमंद होता है। कई ऐसे रोग हैं जो घर पर ही आसानी से सुहागा की मदद से ठीक हो सकते हैं। आप तवे पर सुहागा को सेंककर पीस ले। इसे चुटकी भर एक घूंट गर्म पानी में घोलकर रोजाना 4 बार पीने से जुकाम ठीक हो जाता है। भुना सुहागा आधा ग्राम गर्म पानी से सुबह शाम लेने से नजला ठीक हो जाता है। सुहागा से होता है अनगिनत रोगों का उपचार है। तो आइए जानते हैं कि इसका प्रयोग कैसे करना है और इससे आपकी कौन कौन सी बीमारियां खत्म हो जाएंगी। अजीर्ण। अगर आपको तिल्ली से संबंधित शिकायत है तो आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। इसमें आपकी तिल्ली सिकुड़ जाती है और आपको तकलीफ होती है। इसके लिए आपको 30 ग्राम भुना हुआ सुहागा और 100 ग्राम राई को पीसकर मैदा की छलनी से छान ले। इसे आधा चम्मच रोजाना 7 सप्ताह तक 2 बार पानी से फंकी ले। ऐसा करने से आपकी तिल्ली सामान्य हो जाएगी। चर्म रोग। अगर आपको किसी भी तरह का कोई चर्म रोग होता है तो आपको ये ध्यान रखना है कि सुहागा इसमें बहुत फायदेमंद है। आपको चर्म रोग के स्थान पर सुहागे का तेल लगाना है। ऐसा कुछ दिन तक करने पर आपको आराम मिल जाएगा और चर्म रोग खत्म हो जाएगा। आँख आना। जिन लोगों की आँख आ जाती है उनको काफी समस्याओं का सामना करना पड़ता है।
आँख आने पर सुहागा और फिटकरी को एक साथ पानी में घोल बनाकर आँख को धोने और बीच बीच में बूंद बूंद आई ड्रॉप्स की तरह आँखों में डालने से बहुत जल्दी लाभ होता है। ये आपकी आँखों को पूरी तरह से सही कर देगा। दमा। दमा एक बहुत गंभीर समस्या है और इस समय तो कई लोगों को परेशान कर रही है। इससे निजात पाने के लिए आपको लगभग 75 ग्राम भुना हुआ सुहागा 100 ग्राम शहद में मिला ले इसे सोते समय 1 चम्मच की मात्रा में लेकर चाटने से श्वास रोग, दमा में बहुत लाभ होता है। ये एक असरदार घरेलू उपाय है। आँखों का दर्द। आँखों के दर्द के कारण आप कहीं सुकून से बैठ भी नहीं पाते हैं। ये काफी बेचैन करने वाला होता है। इसको सही करने लिए भुने हुए सुहागे को पीसकर कपड़े में छानकर सलाई से सुबह और शाम आँखों में लगाने से आराम आता है। ऐसा करने से पूरी तरह से ठीक हो जाता है। काली खांसी। बच्चों को हमेशा काली खांसी अमूमन हो ही जाती है। ऐसा होने पर बिल्कुल ना घबराएं। तवे पर भुना हुआ सुहागा व वंशलोचन को मिलाकर शहद के साथ रोगी बच्चे को चटाने से काली खांसी दूर हो जाती है। ये आसान घरेलू उपाय है। पायरिया। दांतों का रोग अगर हो जाए तो जिंदगी बेस्वाद हो जाती है। अगर आपको पायरिया हो जाए तो आप सुहागा एवं बोल, हीरा बोल को मिलाकर रोजाना 2 से 3 बार मसूड़ों पर धीरे धीरे मलें। इससे दांतों व मसूड़ों के सभी रोग ठीक होकर पायरिया रोग दूर होता है। ये आपको पूरी तरह से राहत देगा।